अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, क्या रहे ठीक ठाक। आज हम आपको दिखाएंगे कि इस कुर्सी को हम टायर कैसे चेंज करते हैं। तो सबसे पहले आपको एक पेचकस की ज़रूरत है। उसके बाद इस कुर्सी को इस तरह से लटकाएं और जो टायर आपने चेंज करना है उसको ये पेचकस इस तरह इसको लगाएं। आराम से तो आराम से इसको निकालें। ये रहा आपका टायर। ये बाज़ार से मिलता है तकरीबन 250, 200, 250, 300 तक ये टायर मिलता है। इसको आप आसानी से चेंज कर सकते हैं। तो अब वापस लगाने का तरीका ये इसका ये है, बहुत ही सिंपल। ये रहा आपका टायर। Thank you for watching.